व्हर्लपूल का ये रेफ्रिजरेटर है, इसमें कस्टमर परेशान है। 3 स्टार मॉडल है ये, जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसमें, और ये 2021 मॉडल है। और इसमें कस्टमर परेशान है कि इसके अंदर ऊपर ठंडा होता है, नीचे बिल्कुल ही नहीं होता है। और इसमें बर्फ़ इतना ज़्यादा पकड़ लिया है, ये डिफॉरेस्ट मोड में नहीं जा पा रहा है। इसका जो सेंसर है, ये डिफॉरेस्ट सेंसर, ये ख़राब है। ये नया हम लेके आए हैं, इसको हम बदलने वाले हैं। और ये देखिए कि हमने ये इसको बदल दिया है और इसमें जो है प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी 100%। और हमने ऐसा ही करा है। और इसका जो बर्फ़ है, इसको गर्म पानी डाल के पिघला देंगे और प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। ये गारंटी है आपका। चलिए दोस्तों, धन्यवाद वीडियो को वॉच करने।